आज है महाशिवरात्रि, तो आप सभी को हैप्पी महाशिवरात्रि की बधाइयाँ। तो दोस्तों, जैसे कि आज देख रहे हो, आज के दिन सभी खुशी मनाते हैं और अच्छे अच्छे पकवान बनाते हैं, व्रत लेते हैं। तो नहाना भी ज़रूरी होता है, वैसे तो रोज़ ही नहाते हैं, पर आज के दिन तो कोई भी नहीं छूटता। तो इसीलिए आज हमने अपने मैक्स को भी नहलाना सही समझा, क्योंकि धूप भी अच्छी आ रही है। तो चलो दिखाती हूँ मैं ऊपर जाके आपको। नहा गया मैक्स, नहा गया। ये देखिए दोस्तों, आज मैक्स नहा रहा है, उसके भाई और बहन दोनों उसको नहला रहे हैं। नहा जाओ, ठीक है मैक्स, गुड, सुंदर बन जाएगा मैक्स।